एक बार की बात है। भगवान शिव शंकर का एक सच्चा भगत था। वह बहुत गरीब था और भगवान शिव शंकर में उसका विश्वास बहुत मजबूत था। वह हर दिन भगवान शिव शंकर के मंदिर जाता था और भगवान शिव शंकर की पूजा करता था। एक दिन वह भगवान शिव शंकर के मंदिर से घर जा रहा था। रास्ते में उसने डाकू मिल गए। भगवान शिव शंकर के भगत के पास कुछ सामान और भगवान शिव शंकर की मूर्ति थी। डाकुओं ने भगत से उसका सारा सामान मांगा और भगत ने डाकुओं को अपनी सारा सामान दे दिया, लेकिन उसने भगवान शिव शंकर की मूर्ति नहीं दी। डाकुओं ने दबाव से कहा, पर उसने कहा, मैं भगवान शिव शंकर का भगत हूँ। मैं अपना सारा सामान और अपनी जान दे सकता हूँ, लेकिन मैं भगवान शिव शंकर की मूर्ति नहीं दे सकता। डाकू भगत की बात सुनकर हंसने लगे और उसका मजाक उड़ाने लगे। डाकू हैरान रह गए कि उन्होंने कभी ऐसा व्यक्ति को नहीं देखा था जो भगवान शिव शंकर का इतना बड़ा भगत हो। डाकू ने भगत से कहा, मैंने अपनी जिंदगी में आपके जैसा भगत कभी नहीं देखा जो भगवान शिव शंकर को देने से अच्छा अपनी जान देना उचित समझता हूँ। मैं आपको कुछ पैसे दे रहा हूँ। आप इन पैसों से अपना जीवन अच्छे से जी सकते हो। भगत ने डाकू के पैसे लेने से मना कर दिया और उसने कहा, मुझे पैसे की ज़रूरत नहीं है। मुझे भगवान शिव शंकर पर भरोसा है, वह मुझे सब कुछ देगा। डाकू भगत की बात सुनकर और भी हैरान रह गई और कभी किसी ऐसे व्यक्ति को नहीं देखा था जो भगवान शिव शंकर का इतना बड़ा भगत हो और इतना बड़ा ईमानदार हो। यह देखकर डाकुओं ने उसे छोड़ दिया और उन सब ने भी अब लोगों को लूटना बंद कर दिया और भगवान शिव शंकर का नाम लेने लगे। डाकुओं ने भगत से आशीर्वाद लिया और वहां से चले गए। भगत घर पहुंचा और भगवान शिव शंकर की पूजा करने लगा। वह भगवान शिव शंकर को धन्यवाद दे रहा था कि उसने डाकुओं से उसे बचा लिया। भगत को पता था कि भगवान शिव शंकर कभी भी उसका साथ नहीं छोड़ेंगे और भगत भगवान शिव की कृपा से अपनी मेहनत से एक दिन बड़ा आदमी बन गया और उसने अपने बुढ़ापे तक भगवान शिव की पूजा की। भगवान शिव के सच्चे भगत की कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा भगवान शिव पर भरोसा रखना चाहिए, चाहे कितनी भी मुश्किलें आ जाए। हमें कभी भी भगवान शिव का भरोसा नहीं छोड़ना चाहिए। यह थी हमारी आज की कहानी। अगर आपने पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट में जय शिव शंकर लिखना ना भूलें।